बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अक्सा है और आज मेरा सेकंड टेस्ट टॉप रो का टेस्ट है। टॉप रो का टेस्ट है। बेटा, एक क्वेश्चन आपसे हमने पूछना है, आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया है। डोगलस एंग्लबर्ट ने 1994 में इजाद किया। यस जी, शाबाश। डॉगलस एंग्लबर्ट 1964। यस जी, शाबाश। ठीक है जी, अब आपका जवाब सही हो गया है। ठीक है बेटा, टाइप करना शुरू करें। शाबाश। अच्छा जी, 42। यस बेटा, 42। इस हिसाब से आपका स्कोर 50 से कम आया है, तो 25 में से आपको 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू।